मुझे माफ़ कर दो, अब आगे से ऐसी गलतियाँ नहीं होंगी। मैं तुमसे ब्रेकअप नहीं करना चाहती हूँ। मैं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा लॉयल हूँ, मैं एक तुमसे मिनट, एक बहुत मिनट। ज़्यादा हाँ प्यार हाँ, करती हूँ। बहुत प्यार करती हो तुम। रियांशी को जानती हो? हाँ। तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड। हाँ। बहुत बातें होती हैं उससे तुम्हारी, है ना? हाँ। उसकी एक छोटी सी तुम्हें रिकॉर्डिंग सुनाने जा रहा हूँ, सुन लेना, ठीक है? हम्म। रियांशी, सबके बॉयफ्रेंड ऐसे होते हैं, सब लड़के ऐसे होते हैं। मेरा बॉयफ्रेंड तो इतना ज़्यादा इरिटेट करता है ना मुझे, इतना ज़्यादा परेशान हो चुकी हूँ उसके रिलेशनशिप में आके। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी हूँ। अब मैं सोचूँ कोई सॉलिड सा रीज़न मिले और उससे ब्रेकअप कर लूँ। हर दूसरे दिन यहाँ पे क्यों जा रही हो, वहाँ पे क्यों जा रही हो, किससे बात करी, किससे बात क्यों नहीं करी, मेरे बारे में कोई बात हुई या नहीं हुई, इतनी फ्रेंडों से बात करती हूँ, ऑनलाइन क्यों थी, कब सो